अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरे पास टीवी है एलसीडी टीसीएल का 32 इंच का। इसमें सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम थी। इसकी रेड कलर पे लाइट थी स्टैंड बाई पे। जैसे इसका मैंने सॉफ्टवेयर किया, ये इसका बोर्ड था। ये इसका सॉफ्टवेयर किया, इससे पिक्चर वगैरह तो ओके हो गई, लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा था। मैंने सोचा शायद सॉफ्टवेयर कोई दूसरे मॉडल का है, लेकिन सॉफ्टवेयर सेम मॉडल का था। दूसरे का भी करके चेक किया, लेकिन साउंड फिर भी नहीं आ रहा। तो इसका जो साउंड आईसी था, ये वाला, ये ख़राब था। ये जैसे ही टीवी का स्विच लगाते थे, पावर लगाते ही ये किड़ करता था, लेकिन बाद में साउंड नहीं आती। जैसे इसकी मैंने ग्रिड चेक की है, तो इसकी ग्रिड भी नहीं आ रही थी। तो मैंने क्या किया, इसका आईसी को उतार दिया और इसकी जगह पे ये जो 12 वोल्ट वाला मॉड्यूल मिलता है ना, ये वाला, सिंपली इसको, ये दोनों केबल जो स्पीकर की, इसमें ये 12 वोल्ट करंट आ रहा था, और यहाँ से ये इसकी आइडियो आउट हो रही थी सर्किट से, जो कि प्री हिस्से से निकलती है, वो लगा दी है। तो ये बेहतरीन काम कर रहा है ये मॉड्यूल 12 वोल्ट में। कोई भी दोस्त है जिसको आईसी ना मिल रहा हो साउंड आईसी वाला, वो ऐसे काम कर सकता है। ये 12 वोल्ट का मॉड्यूल है, मैं क्लोज करके दिखा देता हूँ, ये वाला। यस। हाँ, ये सिंपली आराम से लग जाता है। आईसी को उतार के फेंक दो, बेहतरीन साउंड। टीवी का वॉल्यूम अप डाउन वो भी काम करता है, सारा कुछ बिल्कुल एवन हो जाता है। शुक्रिया।